ગુડ આફ્ટરનૂન એવરીવન, અને થેન્ક યુ. આજે આપણે બધા જોડાયેલા છે અને આ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ સેમિનાર ઇન્વેસ્ટિંગ કલ આજ ઓર કલ પ્રભુદાસ લીલાધર ગ્રુપમાં અમે એક છેલ્લા 75 વર્ષથી સ્ટોક બ્રોકિંગ એક્ટિવિટીમાં ઘણા સક્રિય છે, અને એટ ધ સેમ ટાઈમ આપણે છેલ્લા 7 વર્ષથી આપણો પોર્ટફોલિયો મેનેજમેન્ટ સર્વિસીસ સંભાળી રહ્યા છે. અમે હંમેશા એ કોશિશ કરતા હોઈએ છીએ કે ક્યારે પણ કોઈ પણ ઇન્વેસ્ટર જે અમારી પાસે આવે તો એની નીડ શું છે સમજીને, એના રિક્વાયરમેન્ટ શું છે અને કઈ ટાઈપની પ્રોડક્ટ એના માટે સુટેબલ છે, એ રીતે કસ્ટમર સાથે અમે રેગ્યુલર ઇન્ટરેક્શન કરતા હોઈએ છીએ. અમારા પીએમએસ ટીમમાં અમારા પીએમએસ ટીમમાં ટાઈમ એન્ડ અગેન અમે લોકો ઘણા સક્રિય રહેતા હોય છે અને ઇન્વેસ્ટમેન્ટ કરતા હોય છે. પ્રભુદાસ લીલાધરની ઇન્સ્ટિટ્યુશનલ રિસર્ચ ટીમ જે અરાઉન્ડ નિયરલી 17 જણાની છે, એ ઇન્સ્ટિટ્યુશનલ રિસર્ચ ટીમ હંમેશા આ ઇન્વેસ્ટમેન્ટના બેકબોન તરીકે રહેતી હોય છે અને લોંગ ટર્મ એના ઇન્વેસ્ટમેન્ટ માટે ધ્યાન રાખતી હોય છે. અજય મારા કલીગ જે આજે અમારી સાથે છે, એ અમારું ઇન્વેસ્ટમેન્ટ છેલ્લા 7 વર્ષથી સંભાળી રહ્યા છે. અજય એક્ટ એઝ અ સીઈઓ અને ચીફ પોર્ટફોલિયો ઇન્વેસ્ટમેન્ટ ઓફિસર ફોર પ્રભુદાસ લીલાધર. અમારા કંપનીની બધી ડિટેલ અમારા વેબસાઇટ pl.india.com ઉપર અવેલેબલ છે. અમારો જનરલ આઈડિયા એવું હોય છે કે આ બજારમાં જે આજની તારીખમાં ઘણી વોલાટિલિટી છે અને એ વોલાટિલિટીના ટાઈમમાં ઘણો ક્વેશ્ચન એ છે કે ભાઈ હમણાં ઇન્વેસ્ટ કરવું જોઈએ ન કરવું જોઈએ, અથવા કેટલું ઇન્વેસ્ટમેન્ટ કરવું જોઈએ, પૂરા પૈસા હમણાં નાખવા જોઈએ કે લિક્વિડિટી રાખવી જોઈએ, એ ઘણા ટેકનિકલ સવાલો લોકોના મનમાં આવતા હોય છે. અને એના માટે અમને પણ એવું લાગે છે કે ભાઈ એ જરૂરી છે કે એક ઇન્ટરેક્શન કરો અને ટાઈમ એન્ડ અગેન લોકોને એનું ઇન્ફોર્મેશન આપ્યા કરો. તો અજય આજે તમારી સાથે ડિસ્કસ કરશે કે કયા કયા સેક્ટર્સ અમને લાગે છે કે લેવા છેવા જોઈએ છે, કયા સેક્ટર્સથી આપણે દૂર રહેવું જોઈએ, અને એટ ધ સેમ ટાઈમ અમુક સ્ટોક વિશે આપણે ડિસ્કશન કરશું. અજય અરાઉન્ડ ટાઈમ ડ્યુરેશન 25-30 મિનિટ તમારી સાથે બધું સમજાવશે, એના પછી આપણે ક્વેશ્ચન અને આન્સર માટે ફ્લોર ઓપન કરશું. તમે Q&A વિન્ડોમાં જઈને તમારો ક્વેશ્ચન લખી શકો છો. તમારા જે કંઈ ક્વેશ્ચન હશે એ અમે કોશિશ કરશું કે ડેફિનેટલી આન્સર આપીએ. કદાચ કોઈ સ્ટોક સ્પેસિફિક ક્વેશ્ચનનો જવાબ અમે નહીં આપી શકીએ કારણ કે રેગ્યુલેટરી રિક્વાયરમેન્ટને લીધે અમને તકલીફ હોય છે, પણ પીએમએસ રિલેટેડ જે કંઈ સવાલ હશે. અને હું તમને એક વસ્તુ કહી દઉં દોસ્તો કે પ્રભુદાસ લીલાધર પોર્ટફોલિયો મેનેજમેન્ટ સર્વિસીસ આ લોકડાઉન પીરિયડમાં બી ક્લાયન્ટને કમ્પ્લીટલી ડિજિટલ ઓનબોર્ડિંગ કરાવે છે. એટલે કોઈ પણ ઇન્વેસ્ટરને એવું લાગે કે એને અમારા પીએમએસ સાથે જોડાવવું છે તો પ્લીઝ તમે અમને જણાવજો જયમીનભાઈ છે જ, અને અમે ડેફિનેટલી તમને કમ્પ્લીટ ડિજિટલ પ્રોસેસ ઓનબોર્ડિંગનો આપશું જે બહુ ઓછા પીએમએસએસ પાસે અવેલેબલ છે. અને વધારે ટાઈમ ન લેતા હું અજયને રિક્વેસ્ટ કરું છું કે એ સ્ટાર્ટ કરે અને તમને આજના માર્કેટ બાબતમાં અને ઇન્વેસ્ટમેન્ટ માટે સમજાવે, કારણ કે બધાને એક જ સવાલ છે કે ભાઈ 7500 હવે આવે તો લેવાનું કે નહીં. અજય તમે સ્ટાર્ટ કરી શકો છો. થેન્ક યુ. ગુડ આફ્ટરનૂન. બજાર મેં જો પોઝિટિવ્સ હૈ ઓર જો નેગેટિવ્સ હૈ ઉનકે બારે મેં થોડા બાત કરુંગા, ઉસકે બાદ હમ કુછ સેક્ટર્સ કી તરફ ધ્યાન દેંગે કે કોણ સે સેક્ટર્સ મેં ઇન્વેસ્ટર્સ કા રુઝાન હૈ ઓર કોણ સે સેક્ટર્સ મેં ઇન્વેસ્ટર્સ કો થોડા કોશિયસ રહેના ચાહીએ. અગર હમ દેખેંગે તો બજાર ઇકોનોમી કા રિફ્લેક્શન હોતા હૈ. કહેતે હૈ કે બજાર જો હૈ યે લીડિંગ ઇન્ડિકેટર હોતા હૈ એન્ડ GDP ગ્રોથ યા ઇકોનોમી જો હૈ યે લેગિંગ ઇન્ડિકેટર હોતા હૈ. યાનિ કે બજાર મેં જો પ્રતીત હોતા હૈ વો ટિપિકલી થોડાનો બજાર 6-12 મહિના આગે ફ્યુચર કે તરફ દેખતા હૈ કે ઇકોનોમી મેં ક્યા ટ્રેન્ડ્સ આ સકતે હૈ ઓર ઉસકો ડિસ્કાઉન્ટ કરતા હૈ એડવાન્સ મેં. અગર હમ દેખેંગે ઇકોનોમી મેં બ્રીફલી 5 મિનિટ કે લિયે મેં એક પોઈન્ટ કરતા હું કે તીન ઇમ્પોર્ટન્ટ ડ્રાઈવર્સ હોતે હૈ. સબસે બડા ડ્રાઈવર ઇન્ડિયા મેં ડોમેસ્ટિક કન્ઝમ્પશન કા હોતા હૈ, જિસમે આપકે FMCG કંપનીઝ, ઓટો કંપનીઝ, કન્ઝ્યુમર ડ્યુરેબલ કંપનીઝ યા કન્ઝ્યુમર ફાઇનાન્સ કંપનીઝ જો આતે હૈ. યે તકરીબન પૂરે ઇન્ડિયા કે GDP કા 60-65% કોન્ટ્રીબ્યુશન
डोमेस्टिक कंजम्पशन पे होता है, इसलिए हम कहते हैं कि हमारी कंज्यूमर फोकस्ड इकोनॉमी है। अगर हम देखेंगे तो कंजम्पशन जो हमारी इकोनॉमी की नींव थी उसको दो झटके बैठे थे, डिमोनेटाइजेशन में बैठे थे, उससे वो उभर रहा था, तब जो जीएसटी का रोल आउट हुआ था उसके कारण भी थोड़ा एक तरह से रुकाव आ गया था, और थोड़ा सा वो इम्प्रूव होने के कगार पे था, तब कोविड के कारण आई थिंक काफी सारे हर्डल्स डोमेस्टिक कंजम्पशन के अनेक अनेक क्षेत्रों में आए थे। हमने देखा था कि पिछले साल तकरीबन अगस्त में जो ILFS कंपनी की बैंक्रप्सी हुई थी और उसके कारण जो NBFC सेक्टर में एक भूचाल आया था। अब NBFC सेक्टर इम्पोर्टेंट इसलिए था क्योंकि काफी सारे ऑटो सेक्टर लोन्स, कंज्यूमर ड्यूरेबल कंपनीज के जो लोन मिलते थे उनके डीलर्स को, उनके वेंडर्स को, वो काफी सारे NBFC के थ्रू रूट होते थे, इसलिए कंजम्पशन का बड़ा तख्ता आई थिंक NBFC में जब डावाडोल हो गया तब एक तरह से रुकावट उसमें आ गई थी या गति जो है उसकी काफी धीमी हो गई थी। आज अगर हम देखेंगे तो कोविड के पश्चात हम देख रहे हैं कि डिमांड में 4 या 5 इश्यूज हमें देखने पड़ेंगे। सबसे पहले है कि माइग्रेंट लेबर क्राइसिस। हमें मालूम है कि तकरीबन 60 से 70% जो रेड जोन्स है वो लार्ज मेट्रोस एंड मिनी मेट्रोस में है भारत के अलग अलग रीजन्स के, और इनकी जो इकोनॉमी है ये काफी तरह माइग्रेंट लेबर पे डिपेंडेंट है, और इस क्राइसिस में हमने देखा है कि लाखों की संख्या में आई थिंक टेंस ऑफ लैक्स इनफैक्ट लेबरर्स अलग अलग मेट्रोपॉलिटन एरिया से जो अपने नेटिव स्टेट से बंगाल, बिहार, उड़ीसा, ईस्टर्न UP की तरफ निकल गए हैं। इसके कारण डोमेस्टिक कंजम्पशन पे सर्टनली सॉर्ट ऑफ जब इकोनॉमी शुरू होगी तब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे और ओवरऑल एग्रीगेट डिमांड पे इसका एक बड़ा इम्पैक्ट आ सकता है। हमने देखा है कि जॉब क्राइसिस, काफी सारी जो स्टार्टअप कंपनीज है या उन्होंने जॉब सॉर्ट ऑफ में कटौती के ऑलरेडी आसार दिए हैं, कुछ लोगों ने ऑलरेडी आगे जाके जॉब्स कटिंग किया है, इसका भी कंजम्पशन पे डिमांड होगा। और जो अलग अलग क्षेत्रों में कंपनीज है, रिलायंस से लेके कजारिया सीमेंट से लेके कजारिया सॉर्ट ऑफ सिरेमिक से लेके काफी सारी कंपनीज ने भले जॉब कटौती नहीं की है लेकिन उन्होंने सैलरीज में काफी कट किया है, इसका भी इम्पैक्ट कंजम्पशन पे आएगा। MSME क्षेत्र जो सबसे ज्यादा सॉर्ट ऑफ एम्प्लॉय करता है सॉर्ट ऑफ लेबरर्स को, उनमें भी जो प्रॉब्लम्स थे वो प्रॉब्लम्स और बढ़ गए हैं इसके कारण, और इसका सीवियर स्ट्रेस NPS बढ़ने का बैंकिंग सिस्टम पे सॉर्ट ऑफ आने के आसार है। हमने देखा है कि 2015 से लेकर 2019 तक जो कॉरपोरेट फोकस बैंक्स थे जैसे ICICI, एक्सिस, SBI, सभी PSU बैंक्स, इनमें जो 2004 से लेकर 2014 तक जो एक लोन बहुत ज्यादा लोन्स सॉर्ट ऑफ दिए गए थे और जो NPS हो गए थे उनका प्रोविजनिंग किया गया था, जिस कारण बैंक्स को प्रॉफिट्स में काफी कटौती हुई थी, और अब आसार दिख रहे थे कि IBC आने के बाद काफी सारे जो कैश रिच प्रमोटर्स हैं वो अलग अलग कंपनीज को अक्वायर कर रहे थे। हमने देखा था टाटाज ने भूषण स्टील का एक्विजिशन किया था, बिरलाज ने बिनानी सीमेंट का एक्विजिशन किया था, JSW स्टील वॉनेट इस्पात का किया था और अभी भूषण पावर का करने जाने वाले हैं, वेदांता ने इलेक्ट्रो स्टील का किया था, तो काफी कैश रिच प्रमोटर्स जो है वो IBC के तहत जो कंपनीज NCLT में जा रही थी उनमें एक्विजिशन कर रहे थे, और उसके कारण सॉर्ट ऑफ हम देख रहे थे कि बैंकों में कॉर्पोरेट फोकस बैंकों में एक आशा बनी थी कि इस साल 2021 और 21-22 में जो उन्होंने लोन्स राइट ऑफ किए हैं ये लोन्स में हमें काफी तरह से रिकवरीज आ जाएंगी और उससे इनके प्रॉफिट्स में बढ़ोतरी होगी। और जो रिटेल फोकस लोन्स थे, पर्सनल लोन्स, क्रेडिट कार्ड्स, लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टीज, ऑटो लोन्स, ये जो तबका था ये एनीवे अच्छी तरह से ILFS के पहले कर रहा था 3 या 4 साल, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि रिटेल फोकस लोन में भी जो मैंने 2-3 कारण आपको बताए इसी कारण बैंकों में NPS बढ़ने के आसार है। तो ये हो गया पूरा कंजम्पशन का ओवरऑल चित्र। हम देख रहे हैं कि एग्रीगेट डिमांड में काफी सारे प्रॉब्लम्स हमें आगे जाके मिल सकते हैं। इन्वेस्टमेंट ये दूसरा तबका होता है जहां पे हमें गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट्स जो रोड्स, रेलवेज,
पावर ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन में गवर्नमेंट करता है और प्राइवेट सेक्टर के इन्वेस्टमेंट्स। यहाँ हमने देखा है कि गवर्नमेंट का फिस्कल सिचुएशन इतना खस्ता है कि जो पहले 5 साल में सरकार ने 1,00,000 करोड़ के इन्वेस्टमेंट रोड्स एंड रेलवेज में हर साल किए थे कैपिटल एक्सपेंडिचर, उसमें हो सकता है और आसार बहुत ज्यादा है कि उनको थोड़ा सा दे विल हैव टू स्लो डाउन गोइंग अहेड बिकॉज ऑफ द फिस्कल स्ट्रेस। कंस्ट्रेंट्स काफी है स्पेंडिंग पे, स्पेशली कैपिटल एक्सपेंडिचर स्पेंडिंग, एंड वी हैव सीन कि द टू आइटम्स विच आर वेरी इनइलास्टिक, वो तो एक है सैलरीज एंड वेजेस पेंशंस, एंड द सेकेंड वन इज इंटरेस्ट पेमेंट्स। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी सरकार की होती है और इसके कारण कैपिटल इन्वेस्टमेंट में काफी असर हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट हमने पहले देखा था इवन बिफोर कोविड क्राइसिस, मैंने कहा था कि डिमांड स्लो डाउन पहले भी था, इसलिए एनिमल स्पिरिट्स जो कहते हैं प्राइवेट सेक्टर में, उनमें काफी सारी रुकावट आ गई थी और वो मेरे ख्याल से पब्लिक इन्वेस्टमेंट्स का ये जो तबका है पूरा, और उसके हम सेक्टर्स भी देखेंगे, इसमें इम्प्रूवमेंट मेरे ख्याल से काफी लैग से आएगा। इम्प्रूवमेंट पहले कंजम्पशन सेक्टर में आएगा, उसके बाद इन्वेस्टमेंट सेक्टर्स में आएगा। और तीसरा होता है इंजन ग्रोथ का, वो है नेट एक्सपोर्ट्स, यानी कि जो हम निर्यात करते हैं। यहाँ पे क्लियरली जो डिपेंडेंसी है वो ग्लोबल ट्रेड पे है, ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ पे है। हमने देखा है कि ग्लोबल ट्रेड में बड़ा डिसरप्शन हुआ है, इकोनॉमीज बहुत स्लो हो गई है, वेस्टर्न इकोनॉमीज एज वेल एज द फार ईस्टर्न इकोनॉमीज विच आर डिपेंडेंट ऑन एक्सपोर्ट्स टू द वेस्ट। तो इसके कारण हम देख सकते हैं कि हमारे जो निर्यात क्षेत्र है वो टेक्सटाइल्स हो, जेम्स एंड ज्वेलरीज हो, केमिकल्स हो, डाइज एंड लेदर हो, इन सब में आई थिंक हमें काफी सारे हर्डल्स का मुकाबला करना पड़ सकता है। तो ये तीनों इंजिन ऑफ ग्रोथ है, इनमें मैंने जैसे कहा अलग अलग प्रॉब्लम्स है और ये प्रतीत होंगे इकोनॉमिक ग्रोथ में भारत के। और हमने देखा है कि इस साल हमारे आरबीआई गवर्नर ने ऑलरेडी कहा है कि इंडिया इकोनॉमिक ग्रोथ जो 40 साल में पहली बार नेगेटिव हो सकता है। अलग अलग जो स्ट्रेटजिस्ट हैं उनके अनुमान है कि -1% से -7% तक अलग अलग लोगों के अनुमान है जीडीपी में घटौती FY 2021 में, यानी कि ये साल होने के आसार है। अब हम थोड़ा मार्केट की तरफ ध्यान देते हैं, क्योंकि मैंने कहा कि ये तो इकोनॉमी रिलेटेड इश्यूज हैं जो ऑलरेडी हमें जमीन पे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन मार्केट इतना एक्साइटेड, ऐसे एक्साइटेड रिलेटिवली जो 7,500 से उछाल आया है, अमेरिकन मार्केट में भी आया है, भारत के मार्केट में भी आया है, तो मार्केट क्या देख रहा है? फॉरवर्ड लुकिंग जो मैंने कहा था मैकेनिज्म मार्केट का होता है, वो क्या डिस्काउंट कर रहा है? सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो एग्रीकल्चर कॉन्ट्रीब्यूशन सिर्फ 15% है जीडीपी का, लेकिन आज भी 50-55% सिटीजन जो है वो एग्री एंड अलाइड एक्टिविटीज में, हॉर्टिकल्चर हो, डेयरी प्रोडक्ट्स हो, एक्वाकल्चर हो, फॉरेस्ट्री हो, इस पे डिपेंडेंट है। वहाँ आसार क्या है? अगर आप देखेंगे तो राबी की हार्वेस्ट जो हुई है ये सबसे बम्पर हार्वेस्ट हुई है और एक्सपेक्टेशन, और अगर हम देखेंगे तो रूरल एरियाज में कोविड का डिसरप्टिव इम्पैक्ट है, जरूर है, लेकिन अगर आप मुंबई, अहमदाबाद, सूरत, दिल्ली, बड़े बड़े शहरों से अगर आप कंपेयर करें तो इम्पैक्ट इज सिग्निफिकेंटली लेस। एंड टू बी फेयर आई थिंक द अथॉरिटीज ऑल्सो हैव रियलाइज्ड कि जो हार्वेस्टिंग की एक्टिविटीज है रबी क्रॉप की, उसमें कम से कम डिस्ट्रप्शन हो, इस पे उनका ध्यान है। इसके कारण अगर हम हमेशा कॉरपोरेट से बात करते रहते हैं अलग अलग क्षेत्रों के, तो जो हमने फार्म रिलेटेड कंपनीज जो है कंज्यूमर फाइनेंस में है, ट्रैक्टर्स में है या टू व्हीलर्स में है, उनसे जब हमने टच बेस किया था तो एक कॉमन थ्रेड जो उभर के आया है वो ये है कि इकोनॉमी जैसे जैसे ओपन होते जाएगी अगले 4-5 हफ्तों में, वैसे आपको एक स्ट्रॉन्ग अपसर्ज रूरल डिमांड फोकस्ड सेक्टर्स में दिखेगा। ट्रैक्टर्स में ऑलरेडी हमने देखा है कि सभी डीलरशिप ओपन हो चुकी है एंड जो वहाँ की दो प्रमुख कंपनियाज हैं उन्होंने क्लियरली ये स्टेटमेंट दिए है कि द डिमांड हैज कम बैक क्वाइट स्ट्रॉन्गली इन केस ऑफ फार्म इक्विपमेंट। इसमें अगले जो
IMD है, इन्होंने जो एक प्रेडिक्शन दिया है अबाउट मॉनसून्स, दैट हैज बीन नियर नॉर्मल मॉनसून का प्रेडिक्शन दिया है, एंड द एरिया अंडर सोइंग जो अभी तक के रिपोर्ट्स आए हैं, इट इज हायर ऑन अ ईयर ऑन ईयर बेसिस एज कम्पेयर टू सेम टाइम लास्ट ईयर. सो आई थिंक ये जो तबका है एग्री रिलेटेड, जो हमें हम देखेंगे बाद में जो सेक्टर्स डिस्कस करेंगे, तो कौन से सेक्टर्स, कौन सी कंपनीज जो है इसका इनको फायदा होगा इस एग्री रिलेटेड डिमांड पिकअप से. दूसरा अगर हम देखेंगे तो भारत में सबसे ज्यादा एक पेन पॉइंट कहते हैं वो है अगर कच्चे तेल के भाव वैश्विक बाजार में बहुत जोर से ऊपर उछले. तो हमने क्या देखा है, हमने ये देखा है कि पहली बार आई थिंक पहली बार ये इन हिस्ट्री ग्लोबल सॉर्ट ऑफ नो क्रूड प्राइसेस नेगेटिव टेरिटरी में गए थे, पहले वहां से ऊपर आए हैं. और हमें कारण भी मालूम है क्योंकि ग्लोबल डिमांड कंप्लीटली ठप पड़ा है बिकॉज एवरीवन सॉर्ट ऑफ नो इज लॉकडाउन एवरीवेयर. वो जैसे जैसे खुलेंगे वैसे वैसे वहां पे थोड़ा बढ़ोतरी वहां होगी, लेकिन ग्लोबल ग्लट इतनी है, सप्लाई सॉर्ट ऑफ नो एक्सेस सप्लाई है, और डिमांड आने तक डिमांड धीरे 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 बढ़ते जाएगा एंड द बैलेंस विल बी इन फेवर ऑफ हायर सप्लाई एज कम्पेयर टू डिमांड ओवर द नेक्स्ट 12 to 18 months. एंड हेंस एक्सपेक्टेशंस है कि ग्लोबल क्रूड प्राइसेस शुड बिहेव देमसेल्व्स, तकरीबन करंट लेवल्स जो है इसमें से थोड़ी सी बढ़ोतरी हो सकती है, बट अगेन टू थिंक दैट दे विल गो बैक टू द 70s and 80 dollars पर बैरल, आई थिंक इट इज वेरी फैंसीफुल एंड आई एम नॉट इन द कैम्प दैट बिलीव्स दैट ऑयल प्राइसेस विल अगेन जंप अप टू शार्पली. इसका फायदा क्या है, भारत का 85% टोटल इकोनॉमी डिपेंडेंस है इम्पोर्ट्स पे क्रूड ऑयल पे. हर एक डॉलर में जब कटौती होती है तो हमारा $1 billion का इम्पोर्ट बिल कम होता है. तो अनुमान है कि तकरीबन 30 to 40 billion dollars का एनुअल सेविंग इस इकोनॉमी को होगा ऑयल प्राइसेस अगर इसी रेंज में रहे तो, 30-40 dollars के रेंज में रहे तो. इसका फायदा क्यों होता है, क्योंकि इसका बहुत इम्पोर्टेंट महत्व है. अगर ऑयल प्राइसेस लो होते हैं तो ट्रेड डेफिसिट, जो आयात निर्यात में फर्क होता है, वो ट्रेड डेफिसिट कम होता है, करंट अकाउंट डेफिसिट कम होता है, इम्पोर्टेड इन्फ्लेशन कम होता है. इसके कारण RBI और रूपी जो है वो रूपी नीचे लुढ़कने के, नीचे गिरने के आसार बहुत ही कम हो जाते हैं. तो इसके कारण RBI कैन अलाउ कैन कंटिन्यू टू कीप इंटरेस्ट रेट्स लो. एकोमोडेटिव इंटरेस्ट पॉलिसी जो कहते हैं वो RBI कंटिन्यू कर सकती है. ये सारे इसको वर्चुअस सर्कल कहते हैं, एक अच्छा चीज हो गया तो बाकी सारे चीजों को थोड़ा अपना इसका इम्पैक्ट पॉजिटिव होता है. तो इसके कारण आई थिंक मेरे ख्याल से भारत को बहुत फायदा है इकोनॉमी को, जो प्रतीत होगा मार्केट्स में. और तीसरा चीज अगर हम देखेंगे तो RBI का स्टांस. RBI ने अभी पिछले हफ्ते ही कहा है कि जब तक बाजार को जरूरत है तब तक हम इंटरेस्ट रेट्स ईजी रखेंगे, अकोमोडेटिव रखेंगे, और लिक्विडिटी मैसिव अमाउंट पे उन्होंने पंपिंग की है इकोनॉमी में टू एंश्योर दैट व्होएवर वांट्स टू एक्सेस कैपिटल इज एबल टू एक्सेस इट एट रीजनेबल रेट्स. अब ग्लोबल अगर आप वैश्विक देखेंगे तो अलग अलग सेंट्रल बैंक्स हैं, US फेडरल रिजर्व है, ECB है, बैंक ऑफ जापान है, बैंक ऑफ इंग्लैंड है, सभी ने अपनी इकोनॉमीज को चालना देने के लिए एक बहुत ही ओपन एंडेड मॉनिटरी पॉलिसी का प्रयोग किया है. इसका मतलब सिंपल शब्दों में यह है कि इन्होंने बहुत ज्यादा मात्रा में ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की मात्रा में पैसे छापे हैं. ये पैसे इसलिए उन्होंने छापे हैं, उसको बॉन्ड बाइंग कहते हैं, क्वांटिटेटिव ईजिंग कहते हैं, बट इसेंशियली ये पैसे छापे हैं कुछ ट्रिलियन डॉलर्स. ये इसलिए किया उन्होंने कि उनको इंटरेस्ट रेट्स नियर जीरो है वहां पे, इससे नीचे जा नहीं सकते, नेगेटिव जा सकते हैं लेकिन एटलीस्ट अमेरिका ने तो रेजिस्ट किया है. तो कैसे स्टिमुलेट करें इकोनॉमी को, कैसे बिजनेसेस को आप प्रोत्साहित करें कि वो कैपिटल एक्सपेंडिचर करें, प्रोडक्टिव कैपेसिटी बढ़ाए, और कैसे आप कंज्यूमर्स को प्रोत्साहित कर सकते हैं कि आप जाके और कार्स लीजिएगा, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स लीजिएगा और कंजम्पशन कीजिएगा. तो ओनली वे दे कैन डू इट इज बाय मेकिंग, बाय पंपिंग मैसिव लिक्विडिटी, जो उन्होंने किया है.
इसका फायदा ये होता है इमर्जिंग मार्केट्स को कि अगर वहां पे डेट इंस्ट्रूमेंट्स ऑलमोस्ट 0% यील्ड दे रहे हैं, इनफैक्ट आप चौंकेंगे कि टोटल एक तृतीयांश 1/3 ऑफ टोटल डेट जो है गवर्नमेंट्स का, वेस्टर्न गवर्नमेंट्स का, यूरोपियन गवर्नमेंट्स है, स्विस गवर्नमेंट है, उसमें कैनेडियन गवर्नमेंट है या अमेरिकन गवर्नमेंट है, सबका अगर आप देखेंगे तो उनका, और जापान भी है उसमें, 1/3 ऑफ टोटल डेट आज नेगेटिव रिटर्न दे रहा है। इसका मतलब कि पीपल वॉन्ट आर पेइंग द यू आर बाइंग अ सिक्योरिटी, अ 10-year सिक्योरिटी, अ 5-year सिक्योरिटी एट नेगेटिव रेट ऑफ इंटरेस्ट, एंड 1/3 ऑफ टोटल डेट जो इन्होंने इशू किया है वो नेगेटिव डेट पे। इसका ये व्हाट विल हैपन एसेंशियली कि इसके कारण रिस्क अवर्जन आज बहुत ज्यादा है। आज सब लोगों को डर है कि रिटर्न ऑफ कैपिटल का, नॉट रिटर्न ऑन कैपिटल का। लेकिन जैसे जैसे नॉर्मलसी रिस्टोर होगी, इकोनॉमीज ओपन होगी, एंड द फियर कि सेकेंड वेव अगर आएगा तो क्या होगा, आई थिंक धीरे धीरे इकोनॉमीज ओपन हो रही है एंड पीपल आर नाउ स्टार्टिंग, दे हैव बीन टोल्ड बाय पॉलिसी मेकर्स दैट यू हैव टू लर्न टू लिव विद द वायरस बिकॉज अ वैक्सीन पॉसिबली कुड नॉट कम फॉर नेक्स्ट 12-18 मंथ्स, बट ऑल इट कम्स। सो दैट्स व्हाई आई थिंक ये रिस्क अवर्जन इसे कम होगा। वैसे ये जो पैसा नेगेटिव यील्ड पे है या बहुत लो यील्ड्स पे है, क्योंकि वहां पे भी सोसाइटीज आर एजिंग, डेमोग्राफिक्स उनके खिलाफ है, अनलाइक इंडिया, अनलाइक सम ऑफ द इमर्जिंग मार्केट इकोनॉमी का यंग पॉपुलेशन, तो वहां पे एज द पेंशन नीड्स गो अप आपको यील्ड चाहिए आपके रिटर्न्स पे, रिटायरमेंट सेविंग्स पे, तो इसलिए कैपिटल विल मूव आउट टू अ सर्टेन एक्सटेंट टू दोज इकोनॉमीज वेयर देयर इज ग्रोथ एंड इंडिया फिट्स इन आउट देयर। दैट्स व्हाई यू विल सी फॉर द नेक्स्ट 6-18 months, large amount of flows coming out of these developed markets into emerging markets, and where India will find its own share of getting that large capital. Secondly, हमने ये भी देखा है कि US and China में जो एक geopolitical and geo-economic युद्ध छेड़ा है और जो बढ़ते जाएगा क्योंकि Trump की election November में है, and he would like to blame sort of the lack of transparency from China. एक वहां पे एक व्यू बन रहा है कि कंप्लीट डिपेंडेंस ऑन चाइना एज अ सोल सप्लायर ऑफ की प्रोडक्ट्स आई थिंक इज नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ द वेस्ट, और इसलिए ने दिखा है कि जापान ने और अमेरिका में ऑलरेडी अनाउंस किया है उनके कंपनीज को टैक्स ब्रेक्स देने के लिए कि आप मैन्युफैक्चरिंग जो है वो चाइना से बाहर लाके नियर शोरिंग करो, उनके कंट्रीज में लेके आओ। मेनी एमएनसीज आल्सो लुकिंग टू डाइवर्सिफाई द रिस्क, सो दे आर लुकिंग टू मूव देयर सप्लाई चेन्स इन सेक्टर्स सच एज वेरिड सेक्टर्स, मैन्युफैक्चरिंग इन जनरल बट इन पर्टिकुलर इन फार्मास्यूटिकल, स्पेशलिटी केमिकल्स, ऑटोज, इंजीनियरिंग टू कंट्रीज लाइक वियतनाम, थाईलैंड, इन टेक्सटाइल बांग्लादेश। तो वहां पे आई थिंक यू नो इंडिया नीड्स टू put forward a compelling proposition to the policy makers about welcoming these MNCs to set up scalable plants in India, because India is a large market and India can afford to be a good base for exports. What we did in case of services exports, in case of IT and generic pharmaceuticals, I think we'll need to repeat the same इन होल होस्ट ऑफ अदर सेक्टर्स। लेकिन उसके लिए हमें फैक्टर कॉस्ट जो है, लैंड एक्विजिशन, लेबर फ्लेक्सिबिलिटी, इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट्स, वाटर कॉस्ट्स, एंड ओवरऑल ये जो ब्यूरोक्रेटिक मेज होता है, यानी कि जो एक बड़ा कठिन प्रसंग होता है एंटरप्रेन्योर के लिए, यू हैव टू ईज दैट। गवर्नमेंट नॉइज तो काफी कर रहे हैं, वेरियस स्टेट गवर्नमेंट्स ने लेबर लॉज सिंप्लीफाई किए हैं, यूपी ने किए, एमपी ने किए हैं, अलग अलग गवर्नमेंट्स, दे आर नाउ सॉर्ट ऑफ नो बीइंग गोडेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट टू अनाउंस पैकेजेस टू अट्रैक्ट वेरियस कंपनीज। दो तीन पॉइंट्स मैं और करूंगा। सबसे पहले अगर आप देखेंगे कि इक्विटीज में आई थिंक फॉरेन का जो पैसा है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हमने देखा है कि मार्च में फॉरेनर्स वर नेट सेलर्स, ऑल्दो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस वर नेट बायर। हमने देखा है कि SIP flows have remained broadly steady even in the most turbulent times.
आगे जाके एंड ऑफ जून में आई थिंक एक बड़ा इंडेक्स होता है MSCI का, उसका रीबैलेंसिंग होता है साल में दो बार। वो रीबैलेंसिंग जो होगा इस वक्त वो बहुत बड़ा न्यूज होगा, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट में पिछले बजट में कुछ चेंजेस लाए थे अबाउट द फ्री फ्लोट कहते हैं, बिकॉज उनके जो इंडेक्स का कॉन्स्टिट्यूशन है वो फ्री फ्लोट पे होता है। इसका बेसिक कंक्लूजन ये होगा, इफ ऑल गोज वेल, तकरीबन 1.7 बिलियन US डॉलर्स का इनफ्लो इंडिया में आएगा पैसिव इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट्स के, क्योंकि काफी सारे फॉरेन फंड्स है वो अपना पोर्टफोलियो MSCI पे आधारित रखते हैं, और वहां पे जब चेंज हो जाएंगे पोर्टफोलियो वेट सुनके इंडिया का वेट बढ़ेगा, तो तकरीबन 1.7 बिलियन का इनफ्लो आएगा पैसिव फंड्स में, और अनुमान है कि 5 बिलियन का फ्लो इनफ्लो आएगा एक्टिव फंड। तो ये सितंबर के आखिर तक रिबैलेंसिंग हो सकता है, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो हमें ध्यान रखना है इस पे। दूसरा है कि अगर आप दिसंबर 13 से देखेंगे, हर क्वार्टर में चार मेन इन्वेस्टर्स होते हैं मार्केट में, FIs, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड सॉरी रिटेल इन्वेस्टर एंड सॉर्ट ऑफ यू नो प्रमोटर्स ऑफ द कंपनी। तो अगर आप देखेंगे तो दिसंबर 13 से आज तक हम अगर कंपेयर करेंगे तो FIs का होल्डिंग कम हो गया है, गवर्नमेंट का होल्डिंग ऑल टाइम लो पे है, रिटेल इन्वेस्टर्स और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन का होल्डिंग फ्लैट है, यानी कि सेम परसेंटेज है, लेकिन जब इंडियन प्रमोटर्स है उन्होंने अपनी कंपनियों में अपना स्टेक बढ़ाया है। इनफैक्ट दिसंबर 19 और मार्च 20 के डेटा में देखेंगे तो 2% से, ये बहुत बड़ा चेंज है, 42% से 44% होल्डिंग उन्होंने पूरे कंपनीज में कलेक्टिवली किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सिग्नल होता है, ये सिग्नल ये है कि प्रमोटर्स ये सिग्नल दे रहे हैं कि हमें लगता है अपना बिजनेस या अपना स्टॉक जो है वो अंडर वैल्यूड है, इसलिए वो जाके उन्होंने स्टेक अलग अलग बिजनेस में अपने बिजनेस में बढ़ाया है। तो ये सिग्नल मार्केट को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। ओवरऑल अगर आप अर्निंग देखेंगे, शॉर्ट टर्म में हम कहते हैं कि मार्केट लिक्विडिटी पे डिपेंडेंट होता है, लॉन्ग टर्म में अर्निंग्स या प्रॉफिटेबिलिटी पे डिपेंडेंट होता है, और हमने देखा है कि पिछले 4-5 साल में हर साल की शुरुआत में एनालिस्ट कहते हैं कि बाजार के प्रॉफिट जो है निफ्टी कंपनीज के वो 17 से 18 से 20% तक बढ़ेंगे, लेकिन अलग अलग कारणों के कारण जैसे साल खत्म होते जाता है तो 4 या 5% ही वृद्धि होती है प्रॉफिट्स में निफ्टी कंपनीज के। इसको मैं कहता हूँ अर्निंग्स ड्राउट, अर्निंग्स में अकाल प्रॉफिट्स में। मैंने कहा कि जैसे बैंक्स है, अलग अलग बैंक्स ने जो पहले पाप किए थे उनका राइट ऑफ उन्होंने 3-4 साल तक लिया था, उसके कारण हुआ था। और टाटा मोटर्स ने बड़ा एक अपना राइट ऑफ लिया JLR के लिए। तो अलग अलग कारण है निफ्टी कंपनीज का क्यूमुलेटिवली अगर आप देखेंगे, यानी कि उसमें अगर आप देखेंगे तो कुछ कंपनीज ऐसी है 10-15 कंपनीज जिनके प्रॉफिट्स में बहुत स्ट्रांगली वृद्धि हुई है, लेकिन बाकी के जो है नीचे के तबके के कंपनीज निफ्टी के उन्होंने काफी सारा उसका उनके स्लोडाउन ही हुए नहीं हुए, प्रॉफिट्स में डेसलरेशन ही नहीं हुआ है तो कटौती हुई है, और उसके कारण ओवरऑल निफ्टी के प्रॉफिट्स सिंगल डिजिट से ग्रो हुए। इस साल कोविड से पहले ये आसार थे कि रिकवरीज बैंक्स को जो होने वाली थी कॉर्पोरेट सेक्टर लोन्स की, उसके कारण प्लस ऑटो का बेस बहुत लो था, प्लस सॉर्ट ऑफ नो और टेलीकॉम सॉर्ट ऑफ नो कंसोलिडेशन हुआ था, इसलिए ये अनुमान था मार्केट का कि प्रॉफिट्स स्ट्रांगली बढ़ेंगे अभी। लेकिन ये हमारा एनालिसिस है कि इस साल यानी कि जो मार्च साल जो खत्म हुआ था उसमें भी रिजल्ट्स तो अभी आधे आए हैं, आधे से ज्यादा थोड़े कम आने हैं, तो टोटल प्रॉफिट्स FY20 के यानी कि जो मार्च 2020 के vis-a-vis मार्च 19 में तकरीबन 3-4% कटौती होगी, और इस साल बहुत ही डिफिकल्ट है क्रिस्टल बॉल गेजिंग, लेकिन 15-20% कटौती प्रॉफिट की हो सकती है vis-a-vis FY20 यानी कि मार्च 21 का प्रॉफिट्स वर्सेस मार्च 20। लेकिन मार्च 22 में उसके अगले साल लोगों में एक आशा है कि एक वी शेप रिकवरी आएगी, और एक जो डिमांड जो कंस्ट्रेन हुआ है उसमें वापस एक स्प्रिंगबोर्ड की तरफ डिमांड बढ़ सकता है नेक्स्ट ईयर, जिसके आसार हमको सेकेंड हाफ से ही दिखना शुरू हो जाएंगे।
मार्केट ट्रेड अगर आप उसका पी रेशियो देखेंगे तो लास्ट 10 इयर्स का रेशियो 19.2 टाइम्स है एट द करंट लेवल ऑफ 9000 लेवल्स के आसपास हम वी आर ट्रेडिंग एट रफली 18 टाइम्स. लेकिन इम्पोर्टेंट ये है कि यहाँ पे अर्निंग्स जो है उसमें कितनी क्षति होगी ये अभी अनुमान करना डिफिकल्ट है. सेक्टर्स अगर हम देखेंगे मैं और 5 मिनट लूंगा सेक्टर्स में फिर हम क्वेश्चंस के लिए थ्रो करेंगे फ्लोर ओपन. अगर आप सेक्टर्स देखेंगे तो सेक्टर्स में तीन तरह के बकेट्स में मैंने सेक्टर्स को हेलो नुपुर या अजय गो अहेड गो अहेड वी कैन या तो तीन तरह से जो बकेट्स में हमने बाजार को डिवाइड किया है. एक ये तबका है कि जो आज सभी लोगों का फेवर्ड सेक्टर्स है जिनसे ये सेक्टर्स वो है जिन कोविड के कारण जिन पे कोई इम्पैक्ट हुआ नहीं है और अगर इम्पैक्ट हुआ है तो वो पॉजिटिव इम्पैक्ट हुआ है. ऐसे कौन से क्षेत्र है? सबसे पहला क्षेत्र जो आता है मन में वो है टेलीकॉम क्षेत्र. अगर हम सब घर पे बैठे हैं हम कंज्यूम क्या कर रहे हैं? सबसे ज्यादा तो डेटा कंज्यूम कर रहे हैं और बातें कर रहे हैं वॉइस. तो और दूसरा हमने देखा है कि पिछले 10 साल पहले जो 12-15 कंपनी थी टेलीकॉम की वो एक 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 करके लुप्त हो गई और आज अगर हम देखेंगे तो सिर्फ भले 4 कंपनीज हैं उसमें से एक तो BSNL जो लॉस मेकिंग है लेकिन वो सरकारी कंपनी होने के कारण आप और हम जो टैक्स पे करते हैं उनकी जिम्मेदारी है कि उसको जीवित रखे. तो हम तो गवर्नमेंट कैपिटल इंक्रीज करते रहता है और आपका और हमारा टैक्स का पैसा लौट जाते रहता है वहाँ पे MTNL हो BSNL हो. लेकिन अगर वो हम छोड़ दें तो प्राइवेट सेक्टर में निजी क्षेत्र में 3 कंपनीज है उसमें से एक कंपनी बिल्कुल ही फाइनेंशियल डिफिकल्टी में है वोडाफोन आइडिया और ये बिजनेस कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस है. 5G के ऑप्शंस होंगे आगे जाके तो कैसे बिड करेंगे और पहले वाले जो उनके व्यूज है वो कैसे भरेंगे ये बड़ा क्वेश्चन है. तो ये इफेक्टिव ड्यूओपोली हो गया है रिलायंस जियो और भारतीय एयरटेल और जिस क्षेत्र में सेक्टर में इंडस्ट्री में कंसोलिडेशन होता है वहां पे प्राइसिंग पावर वापस आता है और प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ता है. यही हम टेलीकॉम में देखने वाले हैं. ऑलरेडी देखा है लेकिन अभी तो फ्लोर प्राइस आना है कि यार मोस्ट प्रोबेबली फ्लोर प्राइस अनाउंस करेगा डेटा के लिए जो कंपनीज की भी मांग है. तो इसके बाद अगर हम देखेंगे तो आरपूस जो है जैसे भारती ने अपने कॉल पे कहा 150-152 रुपीज जो उनका एवरेज रेवेन्यू पर यूजर है वो उनको 200 होते दिख रहा है अगले 12 महीने में और 300 इन द मीडियम टर्म हो जाएगा. हम देख रहे हैं कि काफी सारे जो फॉरेन की टेक्नोलॉजी कंपनीज है या अलग अलग प्राइवेट इक्विटी फंड्स है वो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स 130 करोड़ का जो एक देश जब डिजिटल टेक्नोलॉजी को एम्ब्रेस करेगा ई कॉमर्स को या अलग अलग क्षेत्रों में तो दे वॉन्ट टू ऑल बी पार्ट ऑफ दैट ग्रोथ. हमने रिलायंस जियो में ऑलरेडी देखे हैं फेसबुक तो ने तो देख लिया है 4 अलग अलग बहुत ही प्रीएमिनेंट टेक्नोलॉजी फोकस्ड प्राइवेट इक्विटी फंड्स ने देख लिया है. भारती में भी आई थिंक कल $1 बिलियन भारती रेज करने वाले हैं उनके प्रमोटर. तो एक होड़ लगी है अलग अलग टेक्नोलॉजी के भारतीयों में कि भारत में हमें आना है और ये तो टेलीकॉम जो प्लेटफॉर्म बन रहे हैं इन्हें पार्टिसिपेट करना है. तो टेलीकॉम का एक क्षेत्र मुझे दिखता है कि अगले 12 महीने 18 महीने 24 महीने इसमें प्रॉफिट्स काफी स्ट्रांगली बढ़ेंगे. कंपनी सिर्फ 2 है. अगर हम देखेंगे दूसरा क्षेत्र जहाँ पे आप पॉजिटिवली इंक्लाइंड मार्केट है वो है हेल्थ केयर. February 14 में अगर आप पूरे म्यूचुअल फंड लेंगे तो इनका 8% ऑफ टोटल AUM फार्मा में था. वो 2014 से 3 महीने पहले तक 4% हो गया था. लोगों ने थक्के बेच दिए थे इसके कारण क्योंकि अमेरिका जो मेन मार्केट था उनमें प्राइसिंग इरोजन काफी हुआ था बिकॉज वहां पे कंसोलिडेशन हुआ था जो बायर्स थे और वो ज्यादा से ज्यादा डिस्काउंट मांग रहे थे हर साल इनको देना पड़ रहा था जेनरिक कंपनीज को. फिर USFDA ने स्क्रू टाइटन किए थे अबाउट नॉन अडेरेंस टू गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस और एक बार अगर आपका प्लांट्स के अंदर में आ गया तो 18 से 24 महीने तक उसको रेमिडियल मेजर्स करने पड़ते थे
जिसके लिए आपको मिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करना पड़ता था, काफी सारे आपके जो अप्रूवल्स थे ANDAs हो या ड्रग फाइलिंग्स जो है वो, या तो अगर समय प्रॉपर नहीं है आपके पास तो वो यूज टू एक्सपायर और यूज टू लूज सॉर्ट ऑफ नो व्हाट एवर एक्सपेंसेस दैट यू इनकर्ड इन दोस फाइलिंग्स। और आई थिंक कोविड के कारण ये हुआ है कि एक USFDA का रवैया जो है चाइना डिपेंडेंस ऑन चाइना, दे वांट टू रिड्यूस मोस्ट सीरियसली इट इज वन सेक्टर, इट इज फार्मा सेक्टर। दे हैव रियलाइज्ड दैट स्ट्रेटेजिकली दे नीड टू डाइवर्सिफाई एज मच एज दे कैन एंड एज सून एज दे कैन इन फार्मा। दे विल ट्राई टू नियर श्योर अपने अमेरिका अपने कंट्री में सम ऑफ द की इंजेक्टेबल्स हैं वो तो वो मीडियम टर्म में लाने की कोशिश करेंगे, लेकिन एज अ स्टॉप गैप अरेंजमेंट फ्रेंडली कंट्रीज लाइक इंडिया विल बेनिफिट। हेल्थ केयर में आज वो जो 4% तक गया था वो 2 महीने में म्यूचुअल फंड्स का होल्डिंग 8% हो गया है। तो यहाँ पे एक तो क्विकर अप्रूवल्स प्लस स्लो डाउन इन इरोजन इन द प्राइसिंग ऑफ फार्मा प्रोडक्ट्स फॉर इंडियन कंपनीज इन अमेरिका ऑल्सो इज सीन। And thirdly, I think the Indian market itself is a growing market and the margins are quite high for companies that are catering to the domestic market. Teesra kshetra agar hum dekhte hain, aur healthcare ek broad kshetra hai, isme diagnostic companies bhi aati hai, hospitals aate hain. Dusra ek kshetra aata hai insurance ka, health insurance hai and overall life insurance. This strictly forms part of BFSI, Banking Financial Services Insurance, but main kehta hu ye healthcare ka part. और इंडिया में पेनिट्रेशन लेवल्स काफी लो है और कोविड के बाद पीपल हैव रियलाइज्ड द नेसेसिटी टू गो इन फॉर सम कवर। सो आई थिंक एज द लॉकडाउन ओपन्स अप मोर, आई थिंक इन माय ओपिनियन दिस इज वन इंडस्ट्री वेयर ग्रोथ विल कम बैक क्वाइट रैपिडली। सो दैट्स व्हाई वन नीड्स टू हैव सम गुड एक्सपोजर इन इंश्योरेंस कंपनीज, लाइफ इंश्योरेंस एंड हेल्थ इंश्योरेंस। The fourth sector which is a beneficiary is consumer staples. ये चार lockdown 1.0 से 4.0 में देखा है कि essential goods जो provide करते हैं companies, FMCG companies, they are the only ones that are working. And now non-essential goods also will start. Government will give approval, has given approval in 30 states for selling of those. इन companies के balance sheet strong होते हैं, नेगेटिव वर्किंग कैपिटल पे काम करते हैं, डेट जीरो होता है, रिटर्न रेशियोज रिटर्न ऑन इक्विटी रिटर्न ऑन कैपिटल स्ट्रांग होते हैं, मार्केट पोजीशंस काफी कंपनीज की स्ट्रांग है। इसमें प्रॉब्लम यह है कि वैल्यूएशंस बहुत हाई है इन कंपनीज के, 60 times 50 times 45 times। दैट्स व्हाई वन नीड्स टू बैलेंस, बिकॉज आपको आगे जाके अगर पैसा बनाना है 2-3 साल में तो एंट्री पॉइंट और एंट्री वैल्यूएशंस आल्सो आर इम्पोर्टेंट। राइट नाउ मेनी फंड मैनेजर्स आर पाइलिंग इन एंड बाइंग दीज कंपनीज बिकॉज इज सेफ्टी देयर, सब लोगों के पास है, हम भी यहाँ पे लेंगे। लेकिन आप जिस भाव पे और जिस वैल्यूएशन पे ले रहे हैं, क्या आगे जाके 2-3 साल में आपको रिजनेबल रिटर्न मिल सकता है, ये क्वेश्चन जो है ये आपको ध्यान में रखना है। हमने देखा कि 2600 के लेवल पे सबसे एडमायर्ड एफएमसीजी कंपनी हिंदुस्तान लीवर, उसका भाव भी 1900 तक आ गया था। तो एशियन पेंट जो 1900 से 1500 तक आ गया था, तो मोस्ट फैंसीड कंपनीज भी है जिनके वैल्यूएशन बहुत जब ज्यादा हाई होते हैं 50 times 60 times 70 times, तो उनमें अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है। तो इसलिए यू हैव टू बी वेरी सेंसिटिव एट वॉट प्राइस एंड एट वॉट वैल्यूएशन यू आर बाइंग। तो दिस इज वन बकेट वेयर पीपल आर पॉजिटिव। The second bucket where I would say amber bucket, ये green bucket हो गया, amber यानी के the companies which will which where we are positive but with a caveat. तो उनमें सबसे पहले एक तो है गैस कंपनी, तो IGL, MGL ये जो कंपनीज है गुजरात गैस, यहाँ पे जैसे जैसे इकोनॉमी ओपन हो जाएगी वैसे CNG का डिमांड बढ़ेगा और आई थिंक मोनोपोलीज होने के कारण इनको फायदा होगा। Secondly, IT companies. अब IT
सेफ हेवन कंपनीज है, लेकिन आप कह सकते हैं लेकिन इनके क्लाइंट्स सब यूएस और यूएस में है, यूके में है, ईयू में है, तकरीबन 80-90% उनका रेवेन्यू वहां से आता है और वहां पे बड़ी बड़ी कंपनियां बैंकरप्सी अनाउंस कर रही है या स्लो डाउन वहां पे भी इम्पैक्ट कॉर्पोरेट क्षेत्र पे हुआ है। काफी क्षेत्र जैसे एविएशन है, हॉस्पिटैलिटी है, वहां पे तो बहुत ही स्थिति खराब है वहां और यहाँ। तो यहाँ पे बड़ी कंपनीज जिनका डाइवर्सिफाइड रेवेन्यू स्ट्रीम है, अलग अलग वर्टिकल से पैसा आता है, किसी एक वर्टिकल से ज्यादा या इंडस्ट्री ज्यादा पैसा नहीं आता, क्लाइंट डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा नहीं है, ऐसी कंपनीज को आपको देखना चाहिए। और आईटी में बैलेंस शीट तो स्ट्रांग होती है, यहाँ पे डेट नहीं होता, वर्किंग कैपिटल बहुत ही टाइटली मैनेज होता है, ट्रांसपेरेंसी होती है, कन्वर्जन टू कैश होता है, जो आप प्रॉफिट बनाते हैं उसका काफी ज्यादा मात्रा में कन्वर्जन होता है कैश में, क्योंकि वर्किंग कैपिटल भी बहुत लिमिटेड है, जैसे डिविडेंड पॉलिसी लिबरल होती है। तो यहाँ पे कंपनीज के दो तरह के एक्सपेंडिचर होते हैं, एक तो नए नए R&D के लिए एक्सपेंडिचर होता है उनका, दूसरा होता है कि कंपनीज कंटिन्यू टू रन द बिजनेस कहते हैं उसको। तो अगर सॉर्ट ऑफ यू नो से बैंक है कोई, तो बैंक का तो भले फ्यूचर टेक्नोलॉजिकल जो R&D है उसमें प्रोडक्ट डेवलपमेंट है, कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी फॉर इंस्टेंस, तो उसमें वो स्लो जाएंगे, लेकिन टू कीप द ऑपरेशंस रनिंग दे आर डिपेंडेंट ऑन देयर वेंडर्स, इंफोसिस है, TCS है, कोई भी है उनमें से, HCLTech। तो इन कंपनीज को ये जो बिजनेस होता है रन द बिजनेस, रन द ऑपरेशन, रनिंग ऑफ द ऑपरेशन, तो इसमें कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट है तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो मेरे ख्याल से, और ये सेफ हेवन सेक्टर है। तीसरा अब बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि जो डोमेस्टिक कंजम्पशन के सेक्टर्स है, जिसमें उनको कहते हैं कंज्यूमर डिस्क्रेशनरी, और इनका दूसरा नाम है डोमेस्टिक साइक्लिकल्स, इसमें ऑटोज है, सीमेंट है, ये बहुत इंटरेस्टिंग कगार पे है। एक तबका मार्केट का कहता है नहीं अभी और 2-3 महीना ऑटोज में तो कोई ज्यादा इंप्रूवमेंट नहीं आएगा, लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि क्या मार्केट ने ऑलरेडी वर्स डिस्काउंट किया है, इससे और क्या खराब हो सकता है। BS4 से BS6 का जो ट्रांजिशन है उसके कारण जो एक डिस्ट्रप्शन आया था वो कंपनीज ने ऑलरेडी डाइजेस्ट कर लिया है, कॉस्ट इंक्रीजेस ऑलरेडी प्रोडक्ट्स में आ गए हैं, जो डिस्ट्रप्शन सप्लाई चेन में होना था डीलर्स के एंड पे, वेंडर्स के एंड पे, वो भी द वर्स्ट कंपनीज ने अब्सॉर्ब किया है। तो अब जाके आई थिंक NBFC के कारण जो डिस्ट्रप्शन हुआ था फाइनेंसिंग में वो भी अब्सॉर्ब किया है। तो क्या कंपनी ने वर्स्ट डिस्काउंट किया है, 10,000 से जो मारुति 4,000 तक गया था वो भले 5,000 तक आया है, क्या अगर आप 3 साल का व्यू लेंगे तो क्या इनमें से जो प्रमुख कंपनीज हैं उनमें आपको देखना चाहिए। तो मेरे ख्याल से ऑटोज एक क्षेत्र है जहाँ पे आपको पॉजिटिवली देखना चाहिए, उसमें हो सकता है कि शेयर्ड मोबिलिटी से पर्सनल मोबिलिटी की तरफ जो रुझान है लोगों का डर के कारण, हम ओला में नहीं जाएंगे, उबर में जाएंगे, हम अपनी मोटरसाइकिल लेंगे, अपनी स्कूटर लेंगे या अपनी कार लेंगे, हो सकते हैं क्या थोड़ा तबका वहां जा सकता है, तो उसके कारण आपको वो भी क्षेत्र एक बार देखना चाहिए। तो इसमें टू व्हीलर्स है, पैसेंजर व्हीकल्स है, और हमने देखा कि फार्म इक्विपमेंट और ट्रैक्टर्स में तो ऑलरेडी रूरल एरियाज के कारण अच्छा उठाव है, कमर्शियल व्हीकल्स में अभी भी प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है, अलग अलग कारण है उसके लिए, हमारे पास समय नहीं है, लेकिन वहां पे बहुत बैग एंड में, बहुत एंड में उसमें उठाव आएगा। सीमेंट, यहाँ हमने देखा है कि अगेन ये डोमेस्टिक साइक्लिकल है, कंसोलिडेशन सेक्टर में हो गया है, प्राइसिंग पावर कंपनीज में है, प्राइसिंग डिसिप्लिन कंपनीज में, आप उसे कार्टल कहे या डिसिप्लिन कहे, प्राइसिंग डिसिप्लिन, वॉल्यूम्स आई थिंक इन केस ऑफ रूरल एरियाज में हाउसिंग में हमारा जो इंटरेक्शन है कंपनीज के, इनफैक्ट ईस्ट में, सेंट्रल में एंड नॉर्थ में, आई थिंक ईस्ट में तो 90-95% यूटिलाइजेशन लेवल्स थे कंपनीज के, कैपेसिटी यूटिलाइजेशन लेवल्स, सेंट्रल में भी, सेंट्रल इंडिया में भी स्ट्रांग थे, वीक एरियाज में उन्होंने वेस्टर्न इंडिया कहा है, महाराष्ट्र, गुजरात और थोड़ा बहुत नॉर्दर्न एरियाज का जिक्र किया है, अदरवाइज साउथ ऑल्सो इज होल्डिंग अप वेल। तो आई थिंक इन माई ओपिनियन
कंसोलिडेशन के बाद और प्राइसिंग पावर, प्राइसिंग डिसिप्लिन के कारण और कॉस्ट कंट्रोल के कारण सीमेंट ऑल्सो कैन बी अट्रैक्टिव विद मीडियम टर्म परस्पेक्टिव। अब तीसरा लास्ट क्षेत्र जो है वो है बकेट, जहाँ पे कॉशन लोगों में है, एविएशन है, हॉस्पिटैलिटी, होटल्स, रेस्टोरेंट इंडस्ट्री है, बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज। अब ये इंटरेस्टिंग, ऑलरेडी हमने देखा है कि बैंकों के भावों में 30-40-50-60% कुछ NBFCs में कटौती हुई है मार्च से जो पीक था। यहाँ पे NPAs बढ़ने के बढ़ना मेरे ख्याल से अनिवार्य है। तो 8-9% GNPA है वो क्या 13-14 होगा या 18-19 होगा, इस पे डिबेट है। तो जो जो बैंक्स स्ट्रांगली कैपिटलाइज नहीं है, इनके पास स्ट्रांग कैपिटल नहीं है, उनको कैपिटल रेज करने में दिक्कत आ सकती है। जस्ट 3-4 महीने पहले अगर उनको 3-4 times बुक वैल्यू के ट्रेड होते थे, आज वो 1.5-2 times ट्रेड होते हैं। कुछ कुछ बैंक्स तो जो पब्लिक सेक्टर बैंक है या छोटे प्राइवेट सेक्टर बैंक है वो तो बिलो बुक ट्रेड होते हैं, तो इसलिए कैपिटल रेज करना भी या तो बहुत डाइल्यूटिव होता है, करंट शेयर होल्डर्स को पॉजिटिव नहीं होता। तो मेरे ख्याल से NBFCs और बैंक्स, इनमें कॉशन लोगों में आज भी है, लेकिन ये बाजार का सबसे बड़ा एलोकेशन है। निफ्टी में देखेंगे तो आज भी 36% ये पैसा है, और इंश्योरेंस छोड़ के, इंश्योरेंस तो है नहीं। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे और सिलेक्टिवली आपको देखना चाहिए, जो सबसे जो मार्केट लीडर्स है वो और स्ट्रांग होते जाएंगे, द बिग विल बिकम बिगर एंड देयर विल बी कंसोलिडेशन इन द सेक्टर। अ लार्ज नंबर ऑफ स्मॉल NBFCs विल हैव टू विल ईदर डाई और दे विल गेट बॉट ओवर बाय द स्ट्रॉन्गर कंपनीज एट अ वेरी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन। बैंकिंग ऑल्सो आई थिंक पॉसिबली कुड सी अ कंसोलिडेशन, बट दिस इज द टाइम नॉट टू बी एडवेंचरस। इन BFSI में आपको जो स्ट्रॉन्ग नेम्स है उन्हीं पे फोकस करना है। लेकिन ये भी आप याद रखिएगा कि बैंकिंग और NBFC ऐसा क्षेत्र है जहाँ पे हम कहते हैं फाइनेंशियल टर्म्स में कि हाईली लेवरेज सेक्टर होता है। यहाँ पे डेट टू इक्विटी उनका 8-6 times होता है। तो जिस वक्त मार्केट बॉटम आउट होगा या इकोनॉमी बॉटम आउट होगी, इकोनॉमी और इकोनॉमी में थोड़ी बहुत भी चालना आएगी, तब सबसे ज्यादा जो राइज है, द पेस ऑफ राइज, ये इसी क्षेत्र में आएगा। क्योंकि मॉडल ही ऐसा इनका ही होता है कि ऑपरेटिंग लेवरेज प्ले करता है। अगर अच्छे समय में ये इसका इम्पैक्ट इन पे ज्यादा आता है इनके अर्निंग्स पे, बुरे समय में घटौती भी उतनी ज्यादा होती है। यू हैव टू कीप अ क्लोज वॉच। अगर आपको अगले 3 महीने में ये आसार दिख रहे हैं कि इकोनॉमी ओपन आउट हो रही है, प्रॉब्लम्स धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं, तो इसी क्षेत्र में आपको बहुत ज्यादा उठाव आ सकता है। तो इसलिए इन मार्केट में ऑलवेज रिमेम्बर दैट, एक मुझे हेनरी किसिंजर साहब का कोट याद आता है, हेनरी किसिंजर फॉरेन सेक्रेटरी थे अमेरिका के निक्सन के वक्त, कि देयर आर नो परमानेंट फ्रेंड्स एंड नो परमानेंट एनिमीज, देयर आर ओनली परमानेंट इंटरेस्ट्स। तो ऐसे एज मार्केट पार्टिसिपेंट्स हमारा कोई भी परमानेंट शत्रु नहीं है, कोई परमानेंट मित्र नहीं है, हमारा इंटरेस्ट परमानेंट है। और वो इंटरेस्ट है कि हम कैसे अपना कैपिटल बढ़ाए, और वो जो है वो हमें हमेशा ध्यान में रखना है कि अच्छी कंपनीज, गुड कंपनीज, when they fall on bad times is the time not to run away from them, is the time to look at them whether there are good bargains that we can find from these companies. Kyunki ye bazaar hai, bazaar mein 96-97 mein agar aap dekhenge to ek aisa 2 saal ke liye aisa waqt tha ki jab sirf FMCG pharma yahi 2 sector चलते थे। 96 टेंशन की बात कर रहा हूं, जब मैंने अपना करियर शुरू किया था 95 में, याद है 96-97 में। फिर आ गया TMT बूम, टेक्नोलॉजी मीडिया एंड टेलीकॉम, ये हो गया 98 से 2000 तक, जब नैसडैक पीक हुआ। तब लोगों को कुछ देखना नहीं था, सिर्फ देखता था IT, मीडिया एंड टेलीकॉम।
उसके बाद 2003 से 2008 ये हो गया टाइम जब लोगों को सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर देखना था, इंजीनियरिंग, कैपिटल गुड्स, डीएचएल का भाव आपको याद है क्या होता, डीएचएफएल का, डीएलएफ का भाव आपको याद होगा और बाकी के सारे कंपनीज का 03 से 08। उसके बाद लीमन हो गया, लीमन के बाद जब मार्केट उठा तो फिर से कंजम्पशन फोकस सेक्टर्स जो थे उसमें कंज्यूमर बैंकिंग है, एनबीएफसी है, कंज्यूमर स्टेपल्स है, ऑटोज है, इनमें उठाव हमें दिखा लीमन के बाद कोविड तक। अब क्या होगा ये क्वेश्चन कि आगे जाके कौन से सेक्टर्स में उठाव आएगा, और इम्पोर्टेंट ये है कि ये जो ग्रीन, एम्बर और रेड दो तीन बकेट्स बताए मैंने, तो एलोकेशन कैपिटल का एक अच्छे पोर्टफोलियो मैनेजर के पास आप जाएंगे तो वो कभी भी पूरे अपनी बेट्स एक बकेट में नहीं डालेगा क्योंकि मार्केट डायनेमिक होता है। तो इसलिए जुडिशियसली आपको कैपिटल एलोकेट करना है कि आज जो सब लोग कह रहे लेना है उसमें कितना डालना है, क्या मार्केट ने डिस्काउंट ऑलरेडी कर चुके हैं वो, और जो एम्बर में है उनमें कितना डालना है, और जो आज लोग जिनको कंप्लीटली जिनको नजरअंदाज कर रहे हैं क्या वहां पे कोई बार्गेन है। तो इसलिए हमेशा एक बैलेंस रखना पड़ता है पोर्टफोलियो में, तो वो प्रयत्न हम अपनी ओर से जितना हो सके, अपने रिसर्च पे डिपेंडेंट है हम, ऊपर ने बताया था आपको, वो करके हम प्रयास करते हैं। देखो ये 15 से 18 से 20 कंपनीज हम निकाले अलग अलग क्षेत्रों में जहाँ पे हम आपका कैपिटल लगाए, और 3 से 5 साल का अगर आप व्यू लेंगे तो व्हेन देयर इज, हमेशा कहते हैं कि यू कैन बाय इन अ फॉलिंग मार्केट, नेवर इन अ फॉलन मार्केट, क्योंकि फॉलन मार्केट एक बिंदु होता है, वो बिंदु सिर्फ भगवान को मालूम है कि कब मार्केट टर्न होगा। तो इसलिए फॉलिंग मार्केट में आपको धीरे धीरे करके अपना कैपिटल डिप्लॉय करना है। बी ग्रीडी व्हेन देयर इज, व्हेन एवरीवन इज फियरफुल, जब सब डरे हैं तब आप ग्रीडी हो जाइए, एंड बी फियरफुल व्हेन एवरीवन इज ग्रीडी। दिस इज द मार्केट का बेसिक प्रिंसिपल, एंड यू हैव टू सेल इन अ राइजिंग मार्केट बिकॉज़ रीजन पॉइंट नीदर यू नॉर आई नो राइट नाउ, बिकॉज देयर इज लॉट ऑफ फियर इन द मार्केट एंड मेनी लार्ज कैप कंपनीज आर अवेलेबल एट मल्टी ईयर लोज, व्हाई नॉट look at equities with the medium term perspective and refrain from looking every day, because whenever we buy a house we don't look at the times of india supplement aati hai ki aaj is suburb mein kya bhav hai per square foot ka, we take a long term view. Similarly in equities, at least 3 to 5 year view one must take, buy good companies, monitor them every quarter when the results come, but this is the time to be constructive on equities, not to be fearful on it. Thank you very much. I think I have taken a lot of, I think maybe 15-20 minutes more than I was allotted the time. Thank you very much, and you can take a few questions. Thank you everyone. Tame badha jodayela rahya, have apni question and answer leisu. Tamari pase Q&A bar che, tame Q&A ma jaine tamaru question type karo, hu ane ajay koshish karsu ke tamara question nu reply kariye. जो एक वस्तु हमें तुमने कही है कि हमें पोर्टफोलियो मैनेजर छे, हमारू काम पोर्टफोलियो में रिस्क मिनिमम राखी अने एक स्टेबल रिटर्न ओवर द पीरियड ऑफ टाइम आपवानू छे। क्यारे पण पोर्टफोलियो मैनेजर थी ए एक्सपेक्टेशन नहीं करता साहेब के पोर्टफोलियो मैनेजर जे करसे हमेशा साचू हसे। अमे कोशिश करसू के रिस्क मिनिमम लईए, अमे पोर्टफोलियो साइड से कंस्ट्रक्ट करसू। हाँ एक चीज क्यूएने पहला हूँ तमने कहूँ, क्वेश्चन आवाना चालू थई गया छे, एटले तमारे कोईए पण तमारा कोई पण शेयर अथवा पोर्टफोलियो અમારી પાસે સ્ટડી કરાવવો હોય કે તમારા જે સ્ટોક અને સેક્ટરમાં તમારું હોલ્ડિંગ છે રાખવું જોઈએ ન રાખવું જોઈએ, મારી પાસે આજે બહુ લાંબી ઇન્સ્ટિટ્યુશનલ રિસર્ચની ક્વોલિફાઈડ ટીમ છે, તમે પ્લીઝ જયમીનભાઈને આપજો, જયમીનભાઈ અમને તમારો પોર્ટફોલિયો આપશે, અમે અમારા એનાલિસ્ટ સાથે બેસીને તમારો પોર્ટફોલિયો કમ્પ્લીટ સ્ટડી કરશું, અને સ્ટડી કર્યા પછી તમારી સાથે ફોન કરીને ડિસ્કસ કરશું કે આપણને આ સ્ટોકમાં કે સેક્ટરમાં વેટેજ વધારે રાખવું જોઈએ, ઓછું રાખવું જોઈએ, અથવા તમારું વેટેજ બરાબર છે કે નહીં। સો જયમીનભાઈ આજે આપણી સાથે જોડાયેલા છે, જયમીનભાઈના થ્રુ જ અમે તમારી સાથે આજે અહીંયા જોડાઈએ છીએ, એટલે પ્લીઝ તમે જયમીનભાઈને ખાલી તમારો ઇક્વિટી પોર્ટફોલિયો, મને કાંઈ ડિટેલ નથી જોઈતી, ખાલી સ્ટોકનું નામ જોઈએ છે,
અને તમારી પાસે કેટલી ક્વોન્ટિટી છે એ આપજો, એટલે અમે ઓવરઓલ પોર્ટફોલિયોમાં વેટેજ જોઈ શકે. મને ત્રીજું ડેટ ઓફ પરચેસ, ભાવ ઓફ પરચેસ ની કાંઈ જરૂર નથી, એ હું ડિસાઇડ કરશું. આપણે જયારે વાત કરશું ત્યારે તમે અમને કહી શકશો કે ભાઈ અમે આ ભાવે આવી રીતે પરચેસ કરેલા. બાકી એક્સેલમાં ખાલી સ્ટોકનું નામ આપી દો અને કેટલી ક્વોન્ટિટી છે આપી દો. અમે અમારા સાથે બેસીને તમારું આખું એક વેઠેજ રિપોર્ટ તૈયાર કરશું જે બ્લૂમબર્ગ એસોસિએશન સાથે અમે બનાવ્યું છે, એમાં તમારી બધી ડિટેલ સાથે અમે તમારી સાથે ડિસ્કસ કરશું. હવે ક્વેશ્ચન આન્સર આવવાના ચાલુ થશે. હું ક્વેશ્ચન લઉં છું. પહેલો ક્વેશ્ચન છે, વોટ અબાઉટ ગોલ્ડ? અજય, વુડ યુ લાઈક ટુ આન્સર ઓર શુડ આઈ ટેક ગોલ્ડ ઇન્વેસ્ટ કરના છે કે નહીં એ લેવલ? ગોલ્ડ એક એસા એસેટ ક્લાસ जिसने अगर आपने आज से 5 साल पीछे जाएंगे तो इट हैज हैंडसमली बीटन ऑल द अदर एसेट क्लासेस इन टर्म्स ऑफ रिटर्न्स. गोल्ड में टिपिकली यू देयर आर टू मोटिवेशंस टू इन्वेस्ट इन गोल्ड. द फर्स्ट मोटिवेशन इज लाइक इट्स अ फिजिकल एसेट लाइक लैंड और लाइक रियल एस्टेट. तो टिपिकली इट एक्ट एज अ हेज अगेंस्ट इन्फ्लेशन. तो जब भी इन्वेस्टर्स टेक अ व्यू कि इन्फ्लेशन इज गोइंग टू मूव वेरी शार्पली, दैट इज द टाइम पीपल स्टार्ट लुकिंग एट गोल्ड एज अ हेज अगेंस्ट इन्फ्लेशन. कि बाकी एसेट्स में सॉर्ट ऑफ नो द प्राइसिंग पावर विल नॉट कीप पेस, व्हेयरएज गोल्ड टिपिकली कीप पेस. द सेकंड रीजन व्हाई पीपल बाय गोल्ड एज अ स्टोर ऑफ वैल्यू एंड एज अ सेफ हेवन एसेट. व्हेनेवर देयर इज अ फियर ऑन द स्ट्रीट अबाउट a collapse in the asset prices of other asset classes, gold being finite, people say that the paper currencies can get debased. यानी कि अगर आप बहुत ज्यादा print करते गए पैसा तो उसका buying power आगे जाके reduce होगा because inflation बढ़ेगा. Whereas gold, because it's finite मात्रा में होता है पूरे विश्व में, तो इसलिए I think people buy gold as a store of value. In my opinion, I think we already have seen that trade play out where gold prices have moved up very sharp in the last few quarters. Some allocation in a portfolio. Now, because you know, here we discussed equities mainly, but then you'll have to, if you do a financial planning, then depending on your risk profile, depending on your age, a financial planner can help you understand at different points in life, at life stage, how much investment should go into equities, what portion should go into fixed income securities, and what proportion should go into gold. So, investments in gold, I think, you know, I look at it from that perspective, only as a diversification of the total pot of savings that you have, how much of that will go into gold. So, it will be dependent on each individual's risk profile and age profile. But overall, I think, you know, the trade, it does look like, has played out to a large extent. And in my opinion, as normalcy gets restored, it is possible that many people who have embraced gold as a fear trade, as a trade in which they want a safe haven kind of a sort of a refuge, wo log sort of, you know, उतनी ज्यादा मात्रा में वहां नहीं जाएंगे या वहां से इवन रिवर्स भी हो सकते हैं. तो इसलिए आई थिंक आई विल बी कॉशियस इन सो फार एज गोल्ड इज कंसर्न्ड फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स. नुपुर, वुड लाइक टू ऐड समथिंग? नहीं, नथिंग. आई ऑलवेज बिलीव, एज यू हैव राइटली सेड अजय, दैट द गोल्ड इज ऑलवेज द हेज टू द इन्फ्लेशन. देयर इक्विटी नो एक सिंपल थंब रूल जैसा है, 100 माइनस योर एज, ये तुम्हारी जे, एटले सपोज आज 50 वर्षना छो तो 100 50% તમારી એસેટ ઇક્વિટીમાં હોવા જોઈએ. હું 40 વર્ષનો છું તો 100 - 40 = 60, મારા ટોટલ ઇન્વેસ્ટમેન્ટનું 60% ઇક્વિટીમાં હોવું જોઈએ. સો રેસ્ટ શુડ બી ગોલ્ડ, બોન્ડ, સ્ટેબિલિટી, અધર સ્ટોક્સ. નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન છે આપણો અજય, વિચ ઇઝ સ્લાઇટલી સ્ટોક સ્પેસિફિક, બટ સિન્સ વી હેવ વન ઓફ ધ સ્ટોક ઇન ધ પોર્ટફોલિયો વી કેન ડિસ્કસ. વન ઇઝ વિશાલભાઈએ પૂછ્યું છે કે શુડ the prospects of the Tech Mahindra and Reliance rides. So Tech Mahindra nu to humna result aayu cha, Ajay, you can share a little bit about Tech Mahindra, and then because we have lot of questions, so we'll have to just quick so in case of Tech Mahindra, I think, you know, specifically telecom sector is expected to see a lot of headwinds aage jaake. Telecom kshetra mein jo
टेलीकॉम नेटवर्क इक्विपमेंट प्रोवाइडर्स है ग्लोबल, उनके उनका R&D बजट आगे जाके काफी श्रिंक होने के आसार है, और इसके इसके कारण आई थिंक टेक महिंद्रा पे आवर एनालिस्ट इज नॉट एज कंस्ट्रक्टिव फ्रॉम द करंट लेवल्स. रिलायंस वी आर वेरी पॉजिटिव. We believe that I think the rights must be subscribed by all the investors because there are multiple further triggers for the company. Company ने जो एक अपना tower business है वो Brookfield नाम की बड़ी company को बेचा है, उसका approval pending है. $2 billion का inflow आ सकता है company में, और $6 billion का debt जो company का है वो उस investment trust में जाएगा जो ये assets देने वाला है. दूसरा, कंपनी ने अभी भी कहा है कि जो उनका Aramco के साथ डील है वो ब्रेकडाउन नहीं हुआ है, negotiations are on, and despite delay in that deal, the company already has raised 78,000 crores, roughly $10 billion. They need to raise $10 billion more before March 2021 to emerge as a zero debt company on a net basis. टोटल इनका नेट डेट $20 billion है, 10 दे ऑलरेडी रेज्ड, एंड एज आई सेड इफ ब्रुकफील्ड प्लस Aramco डील गोज थ्रू एंड इट इज लाइकली दैट दे विल फर्दर स्टिल गेट सम मोर इन्वेस्टर्स इन द जियो प्लेटफॉर्म. देयर इज अ टॉक ऑफ अ सऊदी फैमिली ऑफिस लुकिंग टू बाय सम स्टेक इन द जियो प्लेटफॉर्म, मीडिया सोर्सेस कहते हैं ये. तो इट इज पॉसिबल दैट टुडे दे हैव सोल्ड 17% इन जियो प्लेटफॉर्म, दे पॉसिबली कुड लुक टू सेल 25%. Is also a talk that the Jio platform might get listed on NASDAQ. There are multiple triggers. So I think the company is marching ahead in its orient, in its sort of, you know, to emerge as a consumer focused company. 50% of total profits according to the chairman will come from consumer focused businesses, namely media, retail and telecom, digital businesses including telecom and plus media also. They are a good player, and this is over 5 to 7 years. They have said this was said in the last AGM. They are well on their way to sort of achieve that, plus they have tie up with BP for retailing of fuel and ATF business. So as and when the BPCL divestment happens, we'll have to be watchful whether the combination of BP and Reliance bids for that. So I think I'll be very constructive on Reliance. I think we should hold Reliance with a 3 to 5 year perspective. I think the monetization of various businesses had just started. I think maybe 3 years from now, possibly we could look at 3 separate companies in the digital platform space, in retail space, and in the traditional businesses or O2C space. Next question, Nupur. Okay, Anabhaji, next question, which is very stock specific. Since we don't cover this company, extra microwave mate question, Rashesh bhai. No, Rashesh bhai, extra microwave ame loko cover nathi karta, pan definitely analyst sathe samji ane hu Jaimin bhai sathe call karavi ane tamari sathe company discuss karsu, kante currently under active coverage ma nathi, etle koi pan jawab jya sudhi company ne study na karyo tya sudhi aapko appropriate nathi. એટલે અમે ડેફિનેટલી એનાલિસ્ટને કહીશું થોડું કંપની જોઈ લે, વાંચી લે, અને એ પછી અમે તમારા કન્વિનિયન્ટ ટાઈમ સાથે જયમીનભાઈને કહીશું કે કોન્ફરન્સ કોલ કરે અને અમારા એનાલિસ્ટથી સમજીને તમને કંપની પર વ્યૂ આપશું. એના પછીના જે બે સવાલ છે જે હું સાથે લેવા માંગુ છું, એક સવાલ એ છે કે ભાઈ 12,400 નિફ્ટી લેવલમાં ઇન્વેસ્ટમેન્ટ છે હમણાં વેચી નાખવું કે નહીં, અને એને લગતો બીજો સવાલ એ છે કે મારું રિસ્ક ટેક એપિટાઇટ થોડું હાઈ છે, કારણ કે જેને 12,400 માં દીધું. આ બે સવાલ અલગ અલગ જણના છે, પણ આઈ જસ્ટ ટ્રાઇંગ ટુ મચ કે જો રિસ્ક એપિટાઇટ મારું હાઈ છે તો મારે અત્યારના મ્યુચ્યુઅલ ફંડમાં ઇન્વેસ્ટ કરવું કે PMSમાં ઇન્વેસ્ટ કરવું. જો સાહેબ, આ હું તમને સમજાવું છું બેઝિક ડિફરન્સ મ્યુચ્યુઅલ ફંડ PMSનો, અને પછી એમાં 12,400ના સવાલને લિંક કરવાની કોશિશ કરું છું. સી, બજાર જે અજયે કીધું ને, કોઈ પણ ટાઈમિંગ નથી કરી શકતું, ન હું, ન તમે, ન કોઈ પણ. આપણું કામ બજાર ટાઈમ કરવાનું નથી, આપણું કામ કંપનીના પ્રોસ્પેક્ટ સમજવાનું, એનું અર્નિંગ સમજવાનું, એનો ગ્રોથ સમજવાનું, ને એની અંદર ઇન્વેસ્ટમેન્ટ કરવાનું છે. હવે જ્યારે તમને એક ક્વોલિફાઈડ પોર્ટફોલિયો મેનેજર જેની રિસર્ચ બેકગ્રાઉન્ડ છે, જેમનો કમ્પ્લીટ સપોર્ટ ઇન્સ્ટિટ્યુશનલ રિસર્ચના 15-15, 18-18 વર્ષથી પોતાના સેક્ટર સ્ટડી કરતા લોકો સાથેનો છે,
તો એ એડવાઇઝેબલ છે કે તમે એને પીએમએસ આપો. જનરલી ટ્રેડિશનલી મ્યુચ્યુઅલ ફંડમાં શું થાય છે સાહેબ, મ્યુચ્યુઅલ ફંડમાં નિયરલી 50-55 કંપનીઓ હોય, સેક્ટરોમાં વેટેજ કોઈ સેક્ટરમાં ખાલી 1.5%, કોઈમાં 5% હોય. પ્લસ મ્યુચ્યુઅલ ફંડને સૌથી મોટો પ્રોબ્લેમ જે આ ફોલિંગ બજારમાં આવે છે એ છે કે મ્યુચ્યુઅલ ફંડ પોતાના ઇન્વેસ્ટમેન્ટનું એક માત્ર મિનિમમ પર્સન્ટેજ જ બાય ડિફોલ્ટ રાખી શકે છે એ લોકો આપણા કેશમાં, જ્યારે પીએમએસમાં તમને કેશ પર્સન્ટેજ વધારે અલાઉડ છે. અમારા પોતાના પીએમએસમાં યુ વિલ બી સરપ્રાઇઝ, ફેબ્રુઆરી માર્ચ અને એપ્રિલમાં ધીરે ધીરે બજાર જયારે ઊંચું થતું ગયું અને વલ્નરેબિલિટી હતી, અજયે કેશ લેવલ 10-12% વધારીને ઉપરમાં 20% પણ કરેલું, 25% બી કર્યું ઘણા ઘણા પોર્ટફોલિયોમાં. સો ધેટ ઇઝ અ જોબ ઓફ અ પ્રોફેશનલ ફંડ મેનેજર. પીએમએસમાં તમારો પોર્ટફોલિયો ઘણો ફોકસ હોય છે, તમારો ખાલી 15-18 સ્ટોકમાં ઇન્વેસ્ટમેન્ટ થાય છે. જયારે આવું બજાર હોય, જયારે બજાર અત્યારના આપણને ઘણા અટ્રેક્ટિવ વેલ્યુએશન ઓલ ટાઈમ લો ભાવ પર મળે છે, ત્યારે પીએમએસ એ ઘણું સારું સારું ઓપ્શન છે. એનું સિમ્પલ રીઝન એ છે કે પીએમએસમાં આપણે એક એગ્રેસિવ કોલ લઈએ છીએ. ઇન ટ્રેન્ડિંગ માર્કેટ એગ્રેસિવ કોલ ટેન્ડ્સ ટુ જનરેટ ફાર બેટર સુપીરિયર એન્ડ અ સ્ટેબલ રિટર્ન દેન અ વેલ ડાયવર્સિફાઈડ પોર્ટફોલિયો. ખરાબ બજારમાં ડાયવર્સિફાઈડ પોર્ટફોલિયો કામ કરે, સારા બજારમાં સ્પેસિફાઈડ કોન્સન્ટ્રેટેડ બેટ હંમેશા કામ કરે છે. સો આઈ વુડ પર્સનલી સજેસ્ટ કે અત્યારના પીએમએસ જ જોવું જોઈએ. એના પછીનો સવાલ છે પ્રશાંતભાઈનો, આઈ હેવ અ અતુલ ઓટો એટ હાયર રેટ. પ્રશાંતભાઈ, અતુલ ઓટો માટે હું મારા ઓટો એનાલિસ્ટને ડેફિનેટલી કંઈ સમજી લે, કારણ કે અતુલ એક ટાઈમે અમારા એક્ટિવ કવરેજમાં હતો, પછી અત્યારના એ બીજી બધી સ્ટોક મારુતિ કે હીરો પર વધારે એક્ટિવ કવરેજ કરે છે. હું શ્યોર એક્સ્ટ્રા માઇક્રો અને અતુલ ઓટો પર હું 110% જયમીનભાઈ સાથે તમારી સાથે. જયમીનભાઈ ખાલી પ્લીઝ નોટ કરી રાખો કે આપણે પ્રશાંતભાઈને ફોન કરવાનો છે અતુલ ઓટો માટે, અને આપણે રશેશભાઈને ફોન કરવાનો છે એક્સ્ટ્રા માઇક્રોવેવ માટે. અમે ડેફિનેટલી મારા એનાલિસ્ટ સાથે સમજીને નંબર સમજી લઈશું એકવાર, અને પછી આપણે કોલ કરશું. અચ્છા, ભાવેશભાઈ કહે છે કે મારો વ્યૂ 3 વર્ષ છે. ભાવેશભાઈ, પીએમએસમાં આવો તો એટલીસ્ટ 3-5 વર્ષનો વ્યૂ રાખજો જ રાખજો. 3-5 વર્ષના વ્યૂ સિવાય ક્યારે પણ મારું પર્સનલ સજેશન છે કે પીએમએસને નહીં જોતા, કારણ કે પીએમએસમાં પોર્ટફોલિયો મેનેજર સાહેબ અંડર પરફોર્મિંગ કંપની લે છે. એટલે પોર્ટફોલિયો મેનેજર એવી કંપનીઓ લે જે એમને લાગતું હોય કે આવતા ક્વાર્ટરોમાં ટર્ન અરાઉન્ડ થવાની છે. સો એ પર્ટિક્યુલર સિનારીઓમાં ઇટ ઇઝ ઓલવેઝ એડવાઇઝેબલ ટુ બાય, હેવ મિનિમમ 3+ યર્સ ઓફ ધ ટાઈમ હોરાઇઝન. અજય, નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન ઇઝ અબાઉટ ઓએનજીસી, ઇફ યુ વુડ લાઈક ટુ જસ્ટ આન્સર, બીકોઝ ધેટ સ્ટોક ઇઝ સ્લાઇટલી અંડર આર કવરેજ એન્ડ યુ વિલ બી એબલ ટુ આન્સર ધ ઓએનજીસી સ્પેસિફિક ક્વેશ્ચન. See, I think right now there are many negative sort of, you know, headwinds that the company faces. And overall, I think in oil and gas sector, I think our preference for last now 18 months has not been towards exploration companies, but has been primarily towards the downstream companies, and more importantly towards gas companies. So, actually, that's why I told you ki jaise IGL hai, MGL hai. यहाँ पे हमारा गुजरात गैस है, यहाँ पे वी हैव बीन मोर कंस्ट्रक्टिव देन ऑयल इंडिया एंड ओएनजीसी. हाउएवर, आई थिंक लुकिंग एट द शार्प इरोजन इन द प्राइस ऑफ ओएनजीसी, आई वुड फील दैट इट मेक्स सेंस फॉर यू नाउ टू कंटिन्यू टू होल्ड द कंपनी एंड वेट, बिकॉज टुडे द मार्केट हैज डिस्काउंटेड द वर्स्ट आउट देयर. सो इट विल सिंपली सॉर्ट ऑफ, यू नो, इफ यू सेल इट टुडे, I think you'll not be able to realize, and in fact there'll be a loss that will be taken. So as the economy opens up, as I told you, global economies are opening up, various European countries are opening up, various states in the US are opening up. So oil demand, maybe oil will not go back to the levels that it sort of, you know, plummeted from. Lekin jaise aur 3 ya 6 mahine mein thoda improvement aayega economy mein, oil prices will also look up. Us waqt sort of, you know, I think aapko ek opportunity milega, us waqt you should think of monetizing it. But today is not the right time to go and sell it at a price where you'll certainly book a loss in my opinion. Nupur? Hello? Hello, sorry Ajay, one second. And the yeah. one more question is related to definitely yeah. the rights of Reliance. Ek jana hai puchu ke just read karu ke I have kono che Vishal bhai jo Vishal bhai tame rights lidha che ane rights subscribe karva pan jo, pan maro personal view evo che jo apni pase hamna enough cash available hoy
तो वी वुड पर्सनली सजेस्ट एंड दिस वुड बी अवर सबमिशन के तमे डायरेक्ट बजाज थी पण रिलायंस ना शेयर लई सको छो कारण के राइट्स करता रिलायंस ना शेयर हमणा तमने डिस्काउंट मळे छे कारण के देयर इज अ टाइम वैल्यू ऑफ मनी એટલે રિલાયન્સ માં તમે જુઓ તમે અત્યારના 257 રૂપિયા જે 1257 આપણે ચૂકવવાના છે 1257 પ્લસ તમે 200 રૂપિયા એડ કરો સપોઝ 208 સો 1257 પ્લસ 208 એટલે તમારા 1457 અને પ્લસ બીજા તમારા 8 રૂપિયા એટલે સે મોટો મોટો અરાઉન્ડ 1464-65 જેવો ભાવ થાય એનાથી સસ્તામાં 1430 માં તો તમને શેર મળે જ છે એટલે જો તમને એમ લાગતું હોય કે હમણાં બેંકમાં તમારે 1-1.5 વર્ષ પૈસા મૂકી રાખવાના છે તમારે પૈસા કારણ કે 50% પેમેન્ટ તમને ડિફરન્સ મળે છે નવેમ્બર 2021 માં તમારે પે કરવાનું છે સો ઇફ યુ આર કન્સિડરિંગ ધ ટાઈમ વેલ્યુ ઓફ મની વી વુડ પર્સનલી સજેસ્ટ કે પ્લીઝ ગો અહેડ એન્ડ બાય ધ રિલાયન્સ ઓલ્સો ફ્રોમ ધ માર્કેટ ધેટ ઇઝ ઓલ્સો ઇક્વલી ગુડ બટ ઇફ યુ વોન્ટ અ ડિફરમેન્ટ ઓફ પેમેન્ટ ધેન યુ કેન ટેક અ કોલ ઓફ બાઇંગ ઇન ટુ રાઇટ્સ ઇશ્યુ એના પછી એક ઓર સવાલ છે વિશાલભાઈ નો જે ઓકે ઓકે પ્રશાંતભાઈ કીધું કે આઈ વિલ સ્ટેન્ડ માય પોર્ટફોલિયો ટુ સ્ટડી ફોર ધ જૈમિનભાઈ ફેરીના એક ચેટમાં પણ કોઈએ થેન્ક યુ કીધેલું વી આર રિયલી થેન્કફુલ વી હોપ કે અજય અને મેં બેવે આજે જસ્ટિસ આપ્યો હોય તમારા ટાઈમને રજાના દિવસે તમે બધા અમારી સાથે જોડાયેલો છો એના માટે અમે તમારો ખૂબ ખૂબ આભાર માનીએ છીએ અને જૈમિનભાઈ હંમેશા આપણી વચ્ચે એક લિંક રહેશે જ તમે ક્યારે પણ જૈમિનભાઈ થ્રુ ઇનવેન ભલે તમારે સ્પેસિફિક ક્યારે વાત બી કરવી હોય બજાર રિલેટેડ પ્લીઝ કનેક્ટ અસ વી આર ઓલવેઝ અવેલેબલ હું હંમેશા અવેલેબલ હોઈશ અજય હંમેશા અવેલેબલ હશે અજય ઇફ યુ હેવ એની ક્લોઝિંગ રિમાર્ક્સ યસ આઈ થિંક આઈ વુડ લાઈક ટુ થેન્ક જૈમિનભાઈ એન્ડ ઓલ ધ પાર્ટિસિપન્ટ્સ યુ નો ધેટ યુ હેવ સ્પેર્ડ ટાઈમ ઓન અ હોલિડે એન્ડ ગિવન અસ 1 અવર સોર્ટ ઓફ યોર ટાઈમ એઝ નુપુર હેઝ સેડ we are open anytime you feel so you can send your portfolios to Nupur if there are any stock specific queries Nupur will be able to help you out thank you very much everyone ama ek so see ama kevu che ke hu ne ajay am ame ghani var rasta loko ne keto hoy ke ame tamara portfolio na doctor che etle tamne puro hak che doctor pase aavvano doctor dawa prescribe karse levi ke nahi patient na atma je ghare jaine So we will always try to do best justice that we can do within our limitations. But we will always ensure that as a financial doctors for you, we will try to take minimum risk in the portfolio, try to ensure that we at least outperform benchmark in next 3 to 5 years over the period of time. Thank you very much. Thank you. Thank you, everyone. Thank you, Jaimin bhai. Thanks a lot for today's session.